मैं आप सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अपने घर में प्लीज कोई भी पेट, कोई भी डॉग मत लेके आना। अगर आप इनको अपने बच्चे या अपने फैमिली मेंबर्स की तरह नहीं रख सकते हो तो मत दिखाओ इनको प्यार। अगर आप जिंदगी भर इनको प्यार नहीं कर सकते हो तो पता है, जब आप इनको लेके आते हो ना तो ये अपने माँ बाप से दूर नहीं जाते बल्कि अपने माँ बाप के पास आते हैं। और ये आप लोगों को अपने माँ बाप, अपना परिवार सब कुछ मानते हैं। लेकिन कुछ लोग इनको लेके आते हैं अपना मन बहलाने के लिए, और जब उनका मन भर जाता है तो वो किसी भी गली, किसी भी जगह इनको छोड़ के चले जाते हैं। और इन बेचारों को लगता है कि शायद से मम्मी पापा गलती से इनको छोड़ के चले गए।